देख सकते हैं ये वाटर डैमेज है। इसमें वाटर डैमेज बहुत ज़्यादा हो चुका है, काफ़ी हद तक वाटर डैमेज है ये फ़ोन। इसको हम ठीक करने की एक असंभव सा प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, फ़ोन स्टार्ट हो रहा है। अभी मैंने ये दिखाने के लिए आपको फ़ोन स्टार्ट किया था। अभी आप देखिए, इसमें आप देख पा रहे होंगे कितना वाटर डैमेज दिख रहा है। करते हैं इसको स्विच ऑफ। देखिए, स्विच ऑफ करने के बाद देख सकते हो ये पावर बटन, इसके अंदर चार्जिंग ऑन है और ये एलईडी दिखा रहा है चार्जिंग की। इसको हम करेंगे डिस्कनेक्ट। ओके, अभी नेक्स्ट स्टेप रहेगा हमारा इस सिम इजेक्टर के थ्रू इसमें सिम एंड मेमोरी कार्ड को निकालना। इसको हम संभाल कर रख देंगे साइड में। अभी जब मेरा ऑफ मोड पर है, अभी आप इसको ओपन करेंगे। देखिए गाइस, अभी ये फ़ोन ओपन हो चुका है। अब इसके कुछ पार्ट्स को डिसेंबल करना पड़ेगा, जिससे कि इसके अंदर का ये फॉग और ह्यूमिडिटी है, वाटर है, वो एवापोरेट होकर के इस सनलाइट में गायब हो जाए। अभी मैंने इस फ़ोन को धूप में रख दिया है सूखने के लिए। और इसकी जो बैटरी है, ये नॉन रिमूवेबल बैटरी रहती है, वो बहुत ही मुश्किल से छूटती है, मेड इन चाइना रहती है। इसको छुटाना बहुत आराम से छुटाना रहता है। इसका ये पैनल रहता है जो कि यहाँ पे लगता है, वहाँ से छुटा करके आराम से आप इसमें निकाल कर रख दीजिए। क्योंकि होगा ये, अगर आप इसको नहीं निकालेंगे और धूप में डायरेक्ट रख देंगे तो इसके चांसेस रहते हैं अब वाटर इसके अंदर है ही है ऑलरेडी, और कहीं से भी शॉर्ट सर्किट होकर के ये फट भी सकता है फ़ोन। तो बेटर है कि अगर आप धूप में रख रहे हैं सूखने के लिए, तो इसकी बैटरी पहले निकाल लें, किसी भी तरीके से सेफ़ तरीके से निकाल लें, उसके बाद ही इसको धूप में रखें। और जो राइस वाला मेथड है वो कुछ हद तक ठीक रहता है, बट मेजॉरिटी 98% तक आप मान के चलो कि वो कामयाब नहीं है, क्योंकि मैं खुद कर चुका हूँ उसके लिए। और बाकी ये एक बार ट्राई करके देखें आप, इसको पूरा पैनल खोल करके 2 घंटे इधर 2 घंटे बैक साइड में इस तरीके से रख के धूप में। इसके बाद इसको हेयर ड्रायर से एक बारी या फिर वैक्यूम क्लीनर से सक्शन करके आप भी ट्राई कर सकते हैं। फिर फाइनली ये कम से कम 1 हफ़्ते के अंदर ऑटोमेटिकली अपना इसका जो वाटर है वो अब्सॉर्ब हो जाएगा, वो एवेपोरेट होकर के ये ठीक होना शुरू हो जाएगा। यही इसका एक तरीका है। अदरवाइज़ आप इसको लेके जाएंगे शॉप पे, तो शॉपकीपर आपसे बोलेगा, जो मैकेनिक रहेगा वो यही बोलेगा कि भाई इसका जो होल्डर चेंज करा लो, ये इसकी एलसीडी जो है बेकार हो गई है, अभी आप इसको रिप्लेस कराइए। और उसकी कॉस्ट अच्छी खासी रहती है, तो कोशिश करके देखिए, अगर ये ठीक हो जाता है तो वेल एंड गुड। ये मार्क आप जो देख रहे हैं, ये छुटाने के लिए मार्क है, क्योंकि मैंने नाइफ़ का प्रयोग किया था, तो यहाँ पे जो इतना आसान नहीं होता है बैटरी को छुटाना, कोई टूल नहीं होने के कारण मैंने इसको नाइफ़ से छुटाने की कोशिश की है। तो गाइस, अगर आपके पास टूल है तो आप टूल का इस्तेमाल करिए, अदरवाइज़ आप एक इस तरीके का नाइफ़ भी ले सकते हैं जो कि घिस चुका हो ऑलरेडी, और इस तरफ से ऐसे करके छुटाने की कोशिश कर सकते हैं। तो थोड़े से मार्क्स ज़रूर पड़ेंगे, लेकिन काम हो जाएगा।
ठीक है इस तो फ्रेंड्स अब इसकी हम असेंबली कर रहे हैं दोबारा से। मैंने इसको धूप में अच्छे से सुखा लिया है, 3 से 4 घंटे मैंने इसको सुखाया। अब इसकी बैटरी को असेंबल करूँगा मैं इसमें। ओके, इसको अच्छे से फिट करने के बाद देखिए ये पत्ता अच्छे से लग जाए, उसके बाद इसकी बैटरी को आप नीचे अच्छे से चिपका दीजिए। ये भी अच्छे से चिपक गया है। सारे कनेक्शन को अच्छे से चेक करने के बाद हम इसका बैक पैनल असेंबल करेंगे और इसके साथ अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स अभी मैंने इसको असेंबल कर दिया है, इसका बैक पैनल भी लगा दिया है। अब इसको हम स्टार्ट करके देखते हैं। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, इसमें ऑलमोस्ट वाटर डैमेज जो था वो जा चुका है। थोड़ी बहुत इसके अंदर प्रॉब्लम बची हुई है, जो आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत है। वो मैंने पहले ही वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, वो वक्त रहते हैं अपने वक्त के साथ ही जाएगी। लेकिन आप ये मान के चलिए कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सबसे बेस्ट यही है कि इसको पूरा खोल करके बैटरी अलग करके और धूप में रख दें। आई होप ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और कुछ यूनिक अगर इसमें लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स। जय हिंद।